हेलो गाइस, तो आज हम बात करने वाले हैं पल्सर N160 में जो मेजर इशू आ रहा है वो क्या आ रहा है। भाई सबसे पहला जो बात आ रही है, मेरे पास कमेंट आ रही है, वो आ रही है कि भाई जैसे हम 150-200 किलोमीटर के आसपास बाइक चला लेते हैं, उसके बाद ना बाइक आवाज़ करने लगती है, चैन इसकी आवाज़ करने लगती है कट कट। तो आज उसका प्रॉपर सल्यूशन लेंगे और बताएंगे कि क्या कर सकते हैं और क्या इशू है, कोई मेजर इशू है या बहुत बड़ा इशू है, और इससे बाइक पे तो कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा, इंजन पे तो कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा। तो सारी जानकारी आपको दी जाएगी। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, मेरे पास N160 है और ये भी वही सेम कंडीशन में है, ये भी कट कट करती है जैसे चलती है। वो मैं आपको भी सारी चीज़ें दिखा देता हूँ। एक बारी मैं भाई से दरख्वास्त करूँगा, पकड़ेंगे एक बारी दिखा देते हैं, एक बारी स्टार्ट करके इसको। आपको आवाज आ रही होगी भाई कट कट की, ये आपको आवाज आ रही होगी कट कट की कि क्या कट कट हो रहा है। भाई बहुत सारे बंदे सोचते हैं बहुत बड़ा इशू हो गया भाई पल्सर में, तो इसका मैं आपको अभी एक सोल्यूशन बता देता हूँ भाइयों। और हाँ, एक ये भी होता है भाई, बहुत सारे बंदे सोचते हैं कि ये लाइट क्यों आ रही है। ये लाइट भाई सर्विस की आती है, यहाँ पे चाबी का सिंबल भी बना हुआ आता है, वो आपको दिख रहा होगा शायद, मैं आपको दिखा देता हूँ एक सेकेंड। ये देखिए 2 के साथ में चाबी का सिंबल बना हुआ है, ये होता है सर्विस के लिए कि आपकी बाइक अभी सर्विस मांग रही है। अब हम दिखा देते हैं आपको ये कि क्या इशू है। ये एक बार इसको गियर में से निकाल लेते हैं, शायद निकल गई है। हाँ, अब दिखा देते हैं, मैं आपको प्रॉपर चीज़ दिखा देता हूँ क्या है क्या नहीं है। ये देखिए मैं चैन घुमा रहा हूँ। सबसे पहले मैं एक बार ब्राइटनेस इसकी ऑन कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं ये चैन है नॉर्मली, और मैं अभी दिखाता हूँ कहाँ से कट कट होती है, क्या प्रॉब्लम है, आपको पूरा दिखा देता हूँ एक बारी। तो आप लोगों को ना कोई भी मिस्त्री ठगेगा नहीं और आपको एक प्रॉपर अच्छी जानकारी मिल जाएगी। अभी दिखाता हूँ, ये देखिए ये क्या है, ये है भाई एक लॉक जो कि मैंने चेंज करवाया था, और आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ से ना ये ढीला है, ठीक है, मीन्स इसका ये लॉक ख़राब है। तो भाई और बहुत सारे दुकान वाले बोल देते हैं कि चैन सेट ख़राब है या इंजन की गरारी ख़राब है, तो ऐसा कुछ है नहीं है। ये लॉक होता है 20 से 25 रुपये का डल जाएगा और आपकी जो चैन की आवाज़ है ना वो ख़त्म हो जाएगी। आप देख पा रहे होंगे, अगर कैमरा मैं दिखा पा रहा हूँ तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे कितना ज़्यादा गैप है इसमें, और इसमें बहुत ज़्यादा गैप है। तो ये भी एक इशू है। दूसरी बात ये है भाई, बड़ी बाइकों के लिए आप अगर अफोर्ड कर सकते हैं तो ये ले सकते हैं भाई। ये स्प्रे है और ये मोस्टली बड़ी बाइक पे ही यूज़ होता है, छोटी बाइक पे यूज़ नहीं होता। छोटी बाइक पे ग्रीस काम कर देती है, लेकिन इन बड़ी बाइकों पे ना चैन में थोड़ा ज़्यादा गैप होता है, तो इसमें ना ग्रीस काम नहीं कर पाती। तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप ऐसी कोई स्प्रे लगाएं, और जो 100 सीसी से ऊपर की बाइक है उन सभी में आप स्प्रे यूज़ कर सकते हैं। बाकी वो मैंने आपको इशू बता दिया, वो बहुत जेन्युइन इशू है, सभी की बाइकों में मोस्टली आता रहता है, क्योंकि भाई ये जब आता है जब ज़्यादा सड़क ख़राब होती है, गड्ढे वगैरह ज़्यादा होते हैं, देख सकते हैं आप। तो इससे ना घबराएं भाई, और इसको यहाँ से 20-30 रुपये दे के इसको चेंज करा लें, कोई ज़्यादा बड़ा इशू नहीं है। लेकिन इस पर ना ग्रीस वगैरह ना लगवाएं, इस पर स्प्रे लगाएं। स्प्रे आप देख सकते हैं इस पर चिपकन बनती है स्प्रे से, तो ये बहुत बढ़िया रहता है बड़ी बाइकों के लिए, क्योंकि इनकी चैन थोड़ी मोटी होती है तो ग्रीस साइड में निकल जाती है, और ये जो होती है ना, ये वाला पार्ट आप देख पा रहे होंगे, ये डिबली सी जो है ये सूखी चलती है, फिर उसमें प्रॉब्लम आती है। तो आप यूज़ कर सकते हैं भाई, ये एक बेस्ट प्रोडक्ट है भाई, और ये बड़ी बाइकों में ही यूज़ होता है, छोटी बाइकों में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन छोटी बाइकों में ज़रूरत नहीं होती, उसमें ग्रीस काम कर देती है। तो ये सब चीज़ आपको मैंने बता दिया है भाई। ये एक मेजर इशू है, इसमें घबराने की कोई बात नहीं है भाई, बाइक आपकी सेफ़ है। तो आपको अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई सब्सक्राइब कर लें चैनल को, लाइक कर लें। धन्यवाद।